अल्लाह हुआ सामने आ रही ले रही ऐसा सच और प्यार से खबर कि वो सुन के आप लोग के बहुत ही खुशी होगी। तो बिना टाइम के लिए चलते आप लोग इस तो आप जानते हैं कि आज के समाज में या विश्व में रिलीजन यानी कि धर्म के बारे में कितना उथल पुथल हो रही है। सामाजिक आर्थिक राजनीतिक रिजर्वेशन इस तरह की विशेष कारण से समाज किस तरह से इस व्यवहार कर रहे हैं एक मानव से। इसी विषय को देखते हुए समझ या विश्व के एक कोने कोने बहाई के अनुगामी हो रही है या बहाई की प्रचार कर रही है। आप लोगों को बता दें कि बहाई एक ऐसा रिलीजन है जो किसी धर्म को नीच नहीं समझते, अपना धर्म को ऊंचा नहीं समझते। हम किसी धर्म को नीचा या ऊंचा नहीं करते। हम इस धर्म को इसलिए कर रहे हैं क्योंकि इस धर्म का उद्देश्य मानव जाति एक सच और एक न्याय देना, युवा को विज्ञान और शिक्षित करना, मानव जाति को हेल्प करना, सत्य की अनुसंधान करना, सार्वजनिक आवश्यक शिक्षा देना, नारी या पुरुष हो सबको समान अधिकार देना, जैसा कि पूर्व संस्कार को दूरीकरण करना। बहाई एक ऐसा रिलीजन है एक धर्म, एक जाति और एक हम किसी धर्म को ऊंचा या नीचा नहीं देते। आप लोगों को यदि कुछ मेरी बातों से अच्छा लग रहा है तो आई एम सॉरी। आप सभी बहाई अनुरागी को हमारे दिल से बहाई और बहाउल्लाह मेरे पिता से मैं एक हिंदू परिवार से बिलोंग करता हूँ, तभी मैं बहाई धर्म की क्यों अच्छा बात सुनकर आप लोगों का होश भी उड़ जाता, क्योंकि और इस धर्म का प्रेम देखकर मैं प्रभावित था। इस धर्म को पाने के लिए, इस धर्म में घुसने के लिए कोई दीक्षा नहीं लेना पड़ता। इस धर्म का कोई बाध्यतामूलक बात नहीं। इस धर्म का शिक्षावली या कि इस धर्म को मानने के लिए मानव जाति का एकता मानना पड़ेगा। स्वाधीन एक चिंताबद्ध आपका मन में आना पड़ेगा। सकल धर्म को समान मानना पड़ेगा। पूर्व संस्कार को भूलना पड़ेगा। स्त्री और पुरुष को समानता देना पड़ेगा और बाध्यतामूलक सार्वजनिक शिक्षा देना पड़ेगा। स्थायी विश्व शांति ही और प्यार, जिसको प्यार करते हैं, उस प्यार को सबको देना चाहिए। बहाई धर्म फारसी, इटाली या देश विदेश जहाँ जाओगे, बहाई धर्म की एक पहचान बढ़ रही है अब इस आधुनिक समाज में। शांति ही शांति इस समाज की और इस बहाई फेथ की यही एक प्रधान वैशिष्ट्य है। आप लोग को बता दें कि इस धर्म के एक प्रधान वैशिष्ट्य ये मुझे पसंद आई कि ये धर्म किसी धर्म को ऊंचा या नीचा नहीं दिखाता। इस धर्म का पहला उद्देश्य है सब धर्म को एक करके बहाई धर्म का उन्नति या प्रसार करना, क्योंकि बहाई धर्म प्रसार होने के बाद ही समाज एक शांति एवं एक उत्साह प्रवण प्रत्ययी मानव जाति और दृढ़ संकल्प युक्त एक शांतिपूर्ण राज्य बनेगा। एक राज्य, एक मानव जाति, एक ईश्वर, ये है बहाई जाति की प्रधान वैशिष्ट्य। हम चाहते हैं कि आप भी बहाई धर्म को जानें, आप भी बहाई धर्म को पहचानें और बहाई धर्म का प्रसार घटाएं और मानव जाति को शांति एवं आध्यात्मिक एवं नैतिक शिक्षा से गुणान्वित करें। अल्लाह हुआ।